So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna. गाइस, तो आप लोग देख रहे हैं ये हमारी TVS अपाचे RTR 160। जी हाँ, आज मैं आपको इस बाइक का साउंड सुनाने वाला हूँ। कैसा है इसका साउंड, चलिए तो हम लोग इसको ऑन करते हैं। इसको न्यूट्रल कर लेते हैं पहले, नहीं तो न्यूट्रल हो गई है। अभी इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको आज इसका साउंड सुनाता हूँ पहले। हाँ, ये थोड़ी गंदी ज़रूर हो गई है, बारिश हो रही है ना यहाँ पे। तो ये बाइक का साउंड है, तो ये बाइक का साउंड है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। देखिए गाइस, आप लोग कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक, और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है आपसे। ओके बाय, आज के लिए इतना ही। थैंक यू।